रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने लगी हूँ काले माश और चने की दाल। तो ये बहुत सिंपल दाल है और चंद चीज़ों से ही ये बहुत मज़े की बनती है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने इसमें क्या क्या लिया है। आधा किलो मैंने चने की दाल ली है। इसको मैंने पानी में 1 घंटा पहले सोक करने के लिए रख दिया था। तो ये इसी पानी में मैं इसको पकाऊँगी। और 1 पाव मैंने इधर काली दाल ली है, छिलकों वाली काले माश इसे कहते हैं। ये दाल है। मसाले हैं इसमें 2 टेबलस्पून सुरख मिर्च है, 1.5 टेबलस्पून नमक है, 1 टीस्पून हल्दी है, 1 टेबलस्पून मैंने इसमें अदरक लिया है। ये थोड़ा सा ज़्यादा जाता है क्योंकि ये दाल बादी होती है, इसलिए इसमें ज़्यादा अदरक डालते हैं। और ये लहसुन है, ये कुछ मैंने तड़के के लिए रखा है और कुछ मैं दाल में डालूँगी। और ये धनिया है गार्निश के लिए और कुकिंग ऑयल है तड़का लगाने के लिए। तो चलें फिर शुरू करते हैं। ये चने की दाल तो मैंने 1 घंटा पहले ही मैंने इसको भिगो के रख लिया था ना। तो अब मैं इसको काली दाल को मैं इस प्रेशर में डालूंगी और इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। ये देखिए दाल मैंने अच्छे से इसको धो लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी मैंने डाल लिया है और बाकी पानी जो चने की दाल वाला है वो इसमें डालूँगी। चूल्हा हमने जला लिया है और ये जो चने की दाल है ये मैं पानी के समेत इसमें डाल दूँगी और इसको चम्मच से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चम्मच चला लेंगे। अगर पानी आपको कम लग रहा है तो पानी और डाल लें और जो मसाले हैं हम वो डाल देंगे। अदरक, ये लहसुन या आप 1 मुट्ठी ले लें, ये डाल लेंगे। जो थोड़ा सा लहसुन है ये तड़के के लिए रखेंगे। अब इसको मिक्स करके पानी इसमें थोड़ा सा और डाल लेंगे और इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए प्रेशर लगा देंगे और उसके बाद फिर ढक्कन खोलेंगे। इधर मैंने ढक्कन लगा लिया है और इसको 10 से 15 मिनट के बाद इसको मैं खोलूँगी और दूसरी साइड पे हम चावल का पानी रख लेते हैं। दो गिलास मैंने चावल लिए हैं और इसको मैं उबाल लूँगी और फिर दाल के साथ सर्व करूँगी। देखिए व्यूअर्स 10 से 15 मिनट हमारे हो गए। अब मैं इसको खोलने लगी हूँ। दाल चेक करते हैं। ये देखिए दाल हमारी बिल्कुल रेडी है, गल गई है। अगर आपको पानी इसमें कम लग रहा है तो पानी इसमें मज़ीद डाल दें। ये देखिए व्यूअर्स दाल हमारी बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसको तड़का लगाऊंगी। इसको हम साइड पे कर लेंगे, इसको हम चूल्हे पे रखेंगे और इसको तड़का लगा लेंगे। उधर हमारे चावल भी रेडी हैं, दम इसका आ गया। मैं चूल्हा बंद कर रही हूँ। ये देखिए व्यूअर्स ये हमारा लहसुन बिल्कुल ये देखें ब्राउन हो गया। अब मैं इसको निकाल के तो तड़का लगाऊंगी दाल। ये हम दाल में लहसुन को नहीं डालेंगे। तो चलें अपने इसमें दाल में तड़का लगाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं तड़का बड़ी एहतियात से आपने ये तड़का लगाना है। ये ऑयल बहुत गर्म है, आपके हाथ को भी जला सकता है।
अब मैं इसको डिश आउट करूँगी। व्यूवर्स, हमारी वाइट राइस और काले माश चने की दाल बिल्कुल रेडी है। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जो कि बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।